गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। पंडित भगवत दयाल शर्मा, यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंस रोहतक। दोस्तों इसमें एक और नया नोटिस आया है दोस्तों, तो देखते हैं नया नोटिस। रिजल्ट ऑफ द कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ स्टेनो टाइपिस्ट हेल्ड ऑन 19 फरवरी। तो जो 19 फरवरी को टाइपिंग टेस्ट हुआ था स्टेनो का, तो उसका रिजल्ट आया हुआ है दोस्तों। तो ये रिजल्ट है, इसमें आप अपना रोल नंबर चेक कर सकते हो। जो भी इसके लिए क्वालिफाइड हुआ था स्टेनो के लिए, टाइपिंग टेस्ट के लिए, तो ये दोस्तों अपना रोल नंबर यहाँ से आप चेक कर सकते हो। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो 8222888054 पे आप एसएमएस कर सकते हो, या फिर इसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ये डाउनलोड भी कर सकते हो। तो अब मेरा नंबर है दोस्तों 8222888054। ये व्हाट्सअप नंबर है दोस्तों। इस पर ग्रुप है MS ऑनलाइन के नाम से, तो उस पर भी आपको ये डायरेक्ट पीडीएफ मिल जाएगा। तो जो भी जिन्होंने ये स्टेनो टाइपिस्ट टेस्ट कंप्यूटर बेस्ड दिया है 19 को जो था, तो उनका रिजल्ट आया हुआ है। तो ये यहाँ से एप्लीकेशन नंबर ये रोल नंबर हो गया दोस्तों, ये मार्क्स रिजल्ट, एप्लीकेंट नेम, फादर नेम, डेट ऑफ बर्थ, ये कैटेगरी हो गया दोस्तों, और ये क्वालिफाइड लिस्ट है दोस्तों। यहाँ पे ये क्वालिफाइड है, ये मिक्स है दोस्तों, पूरी जनरल BC SC सभी कैटेगरी के मिक्स है दोस्तों। तो क्वालिफाइड की लिस्ट है, इसमें एक आध नॉट क्वालिफाइड भी है दोस्तों। ये देखो, जैसे ये वाला पारुल अश्वनी कुमार की, तो नॉट क्वालिफाइड भी दे रहा है ये। तो दोस्तों ये इनको 21 तारीख को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है। ठीक है दोस्तों, ये जगह स्वर्ण जयंती सभागार, वाइस चांसलर ऑफिस रोहतक। तो वहीं पर आपका क्या होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।